अगर सूखी खांसी की प्रॉब्लम है, बार बार ड्राई कफ आता है, तो उसका रीज़न होता है लंग्स में ड्राइनेस की एनहेंसमेंट। तो इसका ट्रीटमेंट करने के लिए हमारा पॉइंट यहाँ पर इंडेक्स फिंगर पर यहाँ पर आता है LU7 यानी कि लंग्स 7 पॉइंट इस जॉइंट से हल्का सा नीचे। यहाँ पर हमने डॉक्टर्स टेप के थ्रू इस तरीके से येलो मैग्नेट लगाना है। येलो साइड विजिबल रहेगी, वाइट साइड स्किन पे टच होगी। इस तरीके से LU7 पॉइंट लगाना है लेफ्ट हैंड में भी और राइट हैंड में भी इस तरीके से। ये आपने ध्यान रखना है कि जो पॉइंट लगेगा वो थंब वाली साइड लगेगा, मिडिल फिंगर वाली साइड नहीं लगेगा। इस तरीके से आपने बाय एवरी डे रात को सोने से पहले इस मैग्नेट को लगा के यूज़ करना है और सुबह उतार देना है। बाय एवरी डे आपने इस ट्रीटमेंट को यूज़ करना है।